हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे टोरेक्स जूनियर कफ सिरप के बारे में। जानेंगे इस सिरप का इस्तेमाल किन बच्चों में किया जाता है, किस तरह का रिजल्ट देखने को मिलता है, कितनी की आती है, इसके कंटेंट्स क्या क्या हैं, कौन सी कंपनी बनाती है, पूरी जानकारी लेंगे। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो अच्छी लगने पर लाइक, कमेंट, शेयर जरूर से कीजिएगा। सबसे पहले इसकी कंटेंट्स की बात करें तो फ्रेंड्स इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg, क्लोरफेनिरामाइन मिलेट 2 mg, फेनिलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg प्रत्येक 5 ml कंटेंट्स में मिली रहती है। फ्रेंड्स, अब इसकी यूज की बात करें तो इसका जो मुख्य यूज है, छोटे बच्चों में बहुत ही ज़्यादा सर्दी, खांसी, जुखाम की स्थिति में किया जाता है। जब बच्चों को बहुत ही ज़्यादा खांसी होती रहती है, साथ ही उनके सांस लेने पर आवाज़ आती है, उन्हें बार बार छींक आती रहती है, उनके सीने में दर्द रहता है, जुकाम की स्थिति रहती है, उस स्थिति में डॉक्टर इस सिरप का इस्तेमाल किया करते हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, इस सिरप की प्राइस की बात करें तो 75 रुपये इसकी प्राइस है और इसे टोरक्यू कंपनी बनाती है, जो कि बहुत ही बड़ी कंपनी है। फ्रेंड्स, इस सिरप की डोज की बात करें तो 1 साल से लेकर के 3 साल के बच्चों में 2.5 ml दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम। 3 साल से लेकर के 6 साल के बच्चों में 5-5 ml, वहीं 6 साल से 10 साल के बच्चों में 10-10 ml दिया जा सकता है। इस सिरप की साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो किसी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता है। फिर भी फ्रेंड्स, यदि इसे लेने के बाद बच्चे को चेहरे में लाल लाल दाने या पेट में एसिड बन रहा हो या अन्य किसी प्रकार का दिक्कत हो रही हो तो सिरप को लेना बंद कर दें और डॉक्टर की सलाह लें। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दें।